गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कि दूसरों को देखकर आपको भी उबासी या जमाई क्यों आने लगती है? तो अक्सर जब आप जमाई लेते होंगे तो लोग आपको टोकते हुए कहते होंगे कि आप रात को सोए नहीं या आपकी नींद पूरी नहीं हुई थी। लेकिन जमाई आने के पीछे हमेशा नींद पूरी होना ये कारण नहीं होता है। अक्सर आपने नोटिस किया होगा कि जब भी कोई व्यक्ति जमाई लेता है और आपकी अगर उस पर नजर पड़ जाती है तो आपको भी जमाई आने लगती है। ये चीज बिल्कुल ही कॉमन है और ये चीज सभी के साथ होती है। और अभी इस वीडियो को देखते वक्त आप में से 90% लोग को जमाई जरूर आई होगी। अमेरिका की प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के एक रिसर्च के अनुसार इंसान को उबासी आने का कारण उसके ब्रेन से कनेक्टेड होता है। तो जब भी हम कोई काम कर रहे होते हैं तो हमारा दिमाग हीट यानी गर्म होने लगता है और इसी चीज को कूल डाउन करने के लिए हमारा दिमाग उबासी लेता है। क्या इससे पहले आपको ये चीज पता थी? हमें नीचे कमेंट्स करके बताओ। थैंक्स।